लोग रात को फ़ोन पे जानू, सोना, बाबू, मोना करते हैं और मैं रोज़ रात को ये सोचता हूँ कि पंखा मेरे सीने पे गिर गया तो मेरा क्या होगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब राजे करके तो जल्दी जल्दी गाइस 100 के सब्सक्राइबर करवाओ। लोग रात को फ़ोन पे जानू, सोना, बाबू, मोना करते हैं और मैं रोज़ रात को ये सोचता हूँ कि पंखा मेरे सीने पे गिर गया तो मेरा क्या होगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब राजे करके तो जल्दी जल्दी गाइस 100 के सब्सक्राइबर करवाओ।